मात्र 14,500 में ये होने वाला है हमारा आईफोन XR, जो कि हम 13,000 रुपए में बेच रहे हैं टॉप कंडीशन के साथ। और ये होने वाला है हमारा आईफोन 11 प्रो, जो कि 3 कैमरे वाले में है, पूरा वर्किंग है, फोन में कोई समस्या नहीं है, फोन आज तक खुला नहीं है, 100% ओरिजिनल फोन है। मात्र इसका पीछे का ये बैक पैनल क्रैक होने वाला है, 1500 रुपए में बैक पैनल चेंज हो जाता है। आप चेंज करके भी इसको चलाओगे आराम से, अच्छे फायदे रेट में बिकेगा। ये हम आपको देने वाले हैं 14,500 में आईफोन XR के रेट में आईफोन 11 प्रो 3 कैमरे वाला। जिसको भी चाहिए जल्दी से बुक कर दो, बुकिंग फास्ट, ओनली 1 पीस।